केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने तेलंगाना सरकार से जवाब मांगा है। सरकार ने पूछा है कि तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद एक इलाके में पेड़ों के गिरने की खबर पर राज्य सरकार का क्या रुख है। केंद्र सरकार ने पर्यावरण नियमों के कथित उल्लंघन मामले में राज्य सरकार से रिपोर्ट मांगी है। सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार की कार्रवाई पर रोक लगा दी है। 16 मई को शीर्ष अदालत में सुनवाई होगी। तेलंगाना के गाचीबोवली जंगल में पेड़ों की कटाई पर केंद्र ने तेलंगाना सरकार से रिपोर्ट मांगी है। पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने बृहस्पतिवार को कहा कि केंद्र ने तेलंगाना की कांग्रेस सरकार को नोटिस भेजा है। सरकार से हैदराबाद विश्वविद्यालय परिसर के पास कांचा गाचीबोवली वन क्षेत्र में 400 एकड़ जमीन पर पेड़ों की कथित कटाई के संबंध में तथ्यात्मक रिपोर्ट मांगी गई है। संसद के बजट सत्र के दौरान राज्यसभा में एक सवाल के जवाब में ये जानकारी सामने आई। सुप्रीम कोर्ट ने अगले आदेश तक रोक लगाई। 16 अप्रैल को सुनवाई। हैदराबाद विश्वविद्यालय के पास पेड़ों की कटाई का मामला सुप्रीम कोर्ट तक भी पहुंच गया है। शीर्ष अदालत ने अगले आदेश तक किसी भी गतिविधि पर रोक लगा दी है। बृहस्पतिवार को मामले की सुनवाई के दौरान देश की सर्वोच्च अदालत ने कहा, यह एक बहुत ही गंभीर मामला है। तेलंगाना हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार की रिपोर्ट में चिंताजनक तस्वीर दिखाई गई। अदालत ने तेलंगाना के मुख्य सचिव से पूछा है कि पेड़ों को हटाने सहित अन्य गतिविधियों को शुरू करने की क्या मजबूरी थी। इस संबंध में 2 हफ्ते के भीतर जवाब दाखिल किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने अगली सुनवाई 16 अप्रैल को तय की है। रात के अंधेरे में ऑपरेशन दुर्भाग्यपूर्ण कार्रवाई करेगी सरकार। इससे पहले संसद में एक सवाल के जवाब में केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने कहा, हैदराबाद में एक बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण घटना हुई है। मैं यह समझने में विफल हूं कि राज्य सरकार को पेड़ों और हरित क्षेत्र से किस तरह की दुश्मनी है कि उन्हें रात के अंधेरे में ऑपरेशन करना पड़ रहा है। राज्य सरकार ने 400 से अधिक पेड़ काट डाले। मोर जैसी जंगली प्रजातियों को भगा दिया गया है। आप इसकी वीडियो और तस्वीरें भी देख सकते हैं। उन्होंने कहा कि केंद्र ने तेलंगाना के मुख्य सचिव को नोटिस भेजकर तथ्यात्मक रिपोर्ट मांगी है। हम निश्चित रूप से इस मामले में कार्रवाई करेंगे। सवाल: गाचीबोवली के इस संवेदनशील पर्यावरणीय मुद्दे पर भारत राष्ट्र समिति (बीआरएस) के सांसद रविचंद्र वड्डीराजू ने सवाल किया। उन्होंने पूछा कि तेलंगाना सरकार पेड़ों की कटाई करा रही है, ऐसे में हरित क्षेत्र को सुरक्षित रखने के केंद्र सरकार क्या कदम उठा रही है।